देखिए अभी फार्म की सफाई हो रही है। सभी बकरियां ऊपर बैठे हुए हैं। देखिए फार्म की सफाई हो रही है। कुछ इधर बैठे हुए हैं और एक इसका पैर टूट गया हुआ है। देखिए देखिए ये ब्लैक बंगाल और तोतापरी की मिक्स है। देखो ये इसका बच्चा है। ये कितना प्यारा है। और इधर बच्चे तोपे हुए हैं। और देखिए इन दोनों को देखिए इसी में चढ़ के नौटंकी करे। अब सभी वहाँ पर रख के जला दिया जाएगा और नया भूसा इसमें रख दिया जाएगा इन लोगों को खाने के लिए। अभी सभी ऊपर बैठ के आराम कर रहे हैं।